एक बार की बात है। एक किसान के पास एक मेहनती गधा था। वह रोज खेतों में काम करता और किसान का सामान ढोता था। एक दिन किसान ने सोचा, अब यह गधा बूढ़ा हो गया है, इसे काम से हटा देना चाहिए। यह बात गधे ने सुन ली और दुखी होकर जंगल की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसे शेर का पुराना नकाब मिला। उसने वह पहन लिया और खेतों में घूमने लगा। सब लोग डर गए कि शेर आ गया है। किसान ने जब देखा तो समझ गया कि यह उसका ही गधा है। उसने हंसकर कहा, अरे मूर्ख, शेर बनना आसान नहीं। गधा शर्मा गया और फिर मेहनत से किसान का साथ देने लगा।